हेलो दोस्तों, देखो ये बारिश हो रही है और प्रेशर से हो रही है, और ये बारिश में भी अपने पास भीड़। भाई जो बात है हम पतंग मान ले भाई, बिल्कुल भाई मान के बिल्कुल एक नंबर है भाई के यहाँ से। 15-15 20-20 पतंग एक मंजिल से हम रेड कलर का और ब्लैक कलर का मंजर लेके गए थे, लगातार एक पतंग से 15 पतंग काटे, तब जाके हमारी एक पतंग कटी है, और वो भी कटे नहीं, टूट के गई है वो। इसीलिए भाई बारिश में खड़े हुए हैं। बिल्कुल भाई आप कहाँ की पतंग ऐसी है, बारिश हो चाहे आंधी हो तूफान हो, हम तो आएंगे यहीं पे। ठीक है मेरे भाई, ओके दोस्तों, थैंक यू भाई, थैंक यू। ठीक है भैया।